बरसात के टाइम पर अगर ये स्ट्रीट फूड खाते हो तो ये तुम्हारी हेल्थ को बिगाड़ सकते हैं। नंबर 1, पानी पूरी। इसमें ज्यादातर जगहों पर गंदे पानी का इस्तेमाल किया जाता है जो कि इन्फेक्शन क्रिएट कर सकता है। नंबर 2, चाट। खुली हवा में बनी हुई चाट बैक्टीरिया और मक्खियों का घर बन जाता है, खासकर बरसात के मौसम में। नंबर 3, कटे हुए फ्रूट। कटे हुए फ्रूट हमें बरसात के टाइम पर अवॉइड करना चाहिए क्योंकि इसमें डस्ट और जर्म लग जाते हैं जिससे फूड पॉइजनिंग हो सकती है। नंबर 4, तले हुए पकौड़े या फिर समोसे। बार बार यूज हुआ तेल और बरसात की हवा दोनों हमारे लिए हानिकारक है। खासकर बरसात के टाइम पर हमारा लीवर कमजोर हो जाता है। इसके अलावा स्ट्रीट नूडल्स, आइस गोला खाने से बचना चाहिए।